ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਅੱਜ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਣਾਉਣਾ ਦੱਸੂੰਗੀ ਇਹ ਵਾਲਾ ਡਿਜ਼ਾਇਨ। ਇਹ ਡਿਜ਼ਾਇਨ ਦੀ ਸਿੱਧੀ ਸਾਈਡ ਆ, ਇਹ ਵਾਲੀ ਉਲਟੀ ਸਾਈਡ ਆ। ਇਸ ਡਿਜ਼ਾਇਨ ਨੂੰ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਸਿਲਾਈ ਉੱਪਰ ਤਿੰਨ ਤਿੰਨ ਕੁੰਡਿਆਂ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਕੁੰਡੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ, ਕੋਈ ਵੀ ਐਕਸਟਰਾ ਕੁੰਡਾ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ। ਬਾਰਡਰ ਬਣਾਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੱਥੋਂ ਪਹਿਲੀ ਸਿਲਾਈ ਬਣਾਈ ਉਹ ਪਹਿਲੀ ਸਿਲਾਈ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਥੋਂ ਬਣਾਉਣੀ ਦੱਸੂੰਗੀ। ਚਲੋ ਜੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਡਿਜ਼ਾਇਨ ਬਣਾਉਣਾ। ਪਹਿਲੀ ਸਿਲਾਈ ਸਿੱਧੀ ਸਾਈਡ, ਪਹਿਲਾ ਕੁੰਡਾ ਬੁਣੋ ਚਾਹੇ ਬਿਨਾਂ ਬੁਣਿਆ ਉਤਾਰੋ, ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ। ਧਾਗਾ ਦੂਸਰੀ ਸਾਈਡ ਰੱਖ ਕੇ ਪੂਰੀ ਸਿਲਾਈ ਸਿੱਧੀ ਸਿੱਧੀ ਬੁਣ ਕੇ ਕੰਪਲੀਟ ਕਰ ਲਾਂਗੇ। ਦੂਸਰੀ ਸਿਲਾਈ ਉਲਟੀ ਸਾਈਡ, ਪਹਿਲਾ ਕੁੰਡਾ ਬਿਨਾਂ ਬੁਣਿਆ ਉਤਾਰਾਂਗੇ, ਧਾਗਾ ਆਪਣੀ ਸਾਈਡ ਰੱਖ ਕੇ ਪੂਰੀ ਸਿਲਾਈ ਉਲਟੀ ਉਲਟੀ ਬੁਣ ਕੇ ਕੰਪਲੀਟ ਕਰ ਲਾਂਗੇ। ਤੀਸਰੀ ਸਿਲਾਈ ਸਿੱਧੀ ਸਾਈਡ, ਪਹਿਲਾ ਕੁੰਡਾ ਬਿਨਾਂ ਬੁਣਿਆ ਉਤਾਰਾਂਗੇ, ਧਾਗਾ ਆਪਣੀ ਸਾਈਡ, ਇੱਕ ਕੁੰਡਾ ਉਲਟਾ, ਧਾਗਾ ਦੂਸਰੀ ਸਾਈਡ, ਦੋ ਕੁੰਡੇ ਸਿੱਧੇ। ਪਹਿਲੇ ਕੁੰਡੇ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਤਿੰਨ ਕੁੰਡੀ ਵਾਰ ਵਾਰ ਰਿਪੀਟ ਕਰਾਂਗੇ। ਧਾਗਾ ਆਪਣੀ ਸਾਈਡ, ਇੱਕ ਕੁੰਡਾ ਉਲਟਾ, ਧਾਗਾ ਦੂਸਰੀ ਸਾਈਡ, ਦੋ ਕੁੰਡੇ ਸਿੱਧੇ। ਧਾਗਾ ਆਪਣੀ ਸਾਈਡ, ਇੱਕ ਕੁੰਡਾ ਉਲਟਾ, ਧਾਗਾ ਦੂਸਰੀ ਸਾਈਡ, ਦੋ ਕੁੰਡੇ ਸਿੱਧੇ। ਧਾਗਾ ਆਪਣੀ ਸਾਈਡ, ਇੱਕ ਕੁੰਡਾ ਉਲਟਾ, ਧਾਗਾ ਦੂਸਰੀ ਸਾਈਡ, ਦੋ ਕੁੰਡੇ ਸਿੱਧੇ। ਧਾਗਾ ਆਪਣੀ ਸਾਈਡ, ਇੱਕ ਕੁੰਡਾ ਉਲਟਾ, ਧਾਗਾ ਦੂਸਰੀ ਸਾਈਡ, ਦੋ ਕੁੰਡੇ ਸਿੱਧੇ। ਧਾਗਾ ਆਪਣੀ ਸਾਈਡ, ਇੱਕ ਕੁੰਡਾ ਉਲਟਾ, ਧਾਗਾ ਦੂਸਰੀ ਸਾਈਡ, ਦੋ ਕੁੰਡੇ ਸਿੱਧੇ। ਧਾਗਾ ਆਪਣੀ ਸਾਈਡ, ਇੱਕ ਕੁੰਡਾ ਉਲਟਾ, ਧਾਗਾ ਦੂਸਰੀ ਸਾਈਡ, ਲਾਸਟ ਦਾ ਕੁੰਡਾ ਸਿੱਧਾ। ਤਿੰਨ ਸਿਲਾਈਆਂ ਡਿਜ਼ਾਇਨ ਦੀਆਂ ਕੰਪਲੀਟ ਹੋਈਆਂ। ਚੌਥੀ ਸਿਲਾਈ ਉਲਟੀ ਸਾਈਡ, ਪਹਿਲਾ ਕੁੰਡਾ ਬਿਨ ਬੁਣਿਆ ਉਤਾਰਾਂਗੇ, ਜੋ ਕੁੰਡਾ ਇੱਧਰੋਂ ਉਲਟਾ ਬੁਣਿਆ ਉਲਟੀ ਸਾਈਡ ਤੋਂ ਉਹ ਕੁੰਡਾ ਸਿੱਧਾ ਬੁਣਾਂਗੇ। ਧਾਗਾ ਆਪਣੀ ਸਾਈਡ, ਦੋ ਕੁੰਡੇ ਇੱਧਰੋਂ ਸਿੱਧੇ ਬੁਣੇ ਸੀ, ਉਹ ਦੋਹੇ ਕੁੰਡੇ ਇੱਧਰੋਂ ਉਲਟੇ ਬੁਣਾਂਗੇ। ਦੋ ਕੁੰਡੇ ਉਲਟੇ, ਇੱਕ ਕੁੰਡਾ ਸਿੱਧਾ, ਦੋ ਕੁੰਡੇ ਉਲਟੇ, ਇੱਕ ਕੁੰਡਾ ਸਿੱਧਾ, ਯਾਨੀ ਜਿਹੜਾ ਕੁੰਡਾ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਦਿਖਾਈ ਦਿੰਦਾ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਬੁਣਾਂਗੇ। ਇੱਕ ਕੁੰਡਾ ਸਿੱਧਾ, ਦੋ ਕੁੰਡੇ ਉਲਟੇ, ਇੱਕ ਕੁੰਡਾ ਸਿੱਧਾ, ਦੋ ਕੁੰਡੇ ਉਲਟੇ, ਇੱਕ ਕੁੰਡਾ ਸਿੱਧਾ, ਦੋ ਕੁੰਡੇ ਉਲਟੇ, ਇੱਕ ਕੁੰਡਾ ਸਿੱਧਾ, ਲਾਸਟ ਦਾ ਕੁੰਡਾ ਉਲਟਾ। ਚਾਰ ਸਿਲਾਈਆਂ ਡਿਜ਼ਾਇਨ ਦੀਆਂ ਕੰਪਲੀਟ ਹੋਈਆਂ। ਪੰਜਵੀਂ ਸਿਲਾਈ ਸਿੱਧੀ ਸਾਈਡ, ਪਹਿਲਾ ਕੁੰਡਾ ਬਿਨ ਬੁਣਿਆ ਉਤਾਰਾਂਗੇ, ਧਾਗਾ ਆਪਣੀ ਸਾਈਡ, ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਉਲਟਾ ਕੁੰਡਾ ਇਸਨੂੰ ਉਲਟਾ ਬਣਾਂਗੇ, ਧਾਗਾ ਦੂਸਰੀ ਸਾਈਡ। ਦੇਖੋ ਇੱਕ ਦੋ, ਦੋ ਧਾਗੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਛੱਡ ਕੇ ਅਤੇ ਨੀਚੋਂ ਦੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਿਲਾਈ ਪਾਵਾਂਗੇ ਅਤੇ ਇੱਕ ਕੁੰਡਾ ਐਕਸਟਰਾ ਬਣਾਵਾਂਗੇ ਅਤੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਲੂਜ਼ ਰੱਖਾਂਗੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ। ਜਿਹੜੇ ਦੋ ਕੁੰਡੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਿੱਧੇ ਬਣਾਂਗੇ, ਇੱਕ ਦੋ, ਫਿਰ ਇੱਧਰਲੀ ਸਾਈਡ ਇੱਕ ਦੋ, ਦੋ ਧਾਗਿਆਂ ਦੇ ਨੀਚੋਂ ਦੀ ਸਿਲਾਈ ਪਾ ਕੇ ਇੱਕ ਐਕਸਟਰਾ ਕੁੰਡਾ ਹੋਰ ਬਣਾਵਾਂਗੇ। ਦੇਖੋ ਇਸ ਨੂੰ ਵੀ ਲੂਜ਼ ਰੱਖਾਂਗੇ। ਇੱਕ ਕੁੰਡਾ ਬਿਨਾਂ ਬੁਣਿਆ ਉਤਾਰਿਆ ਇੱਥੋਂ ਡਿਜ਼ਾਇਨ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦਾ, ਇੱਕ ਕੁੰਡਾ ਉਲਟਾ, ਜਿਹੜੇ ਦੋ ਕੁੰਡੇ ਸਿੱਧੇ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਇੱਕ ਇੱਧਰਲੀ ਸਾਈਡ ਐਕਸਟਰਾ ਕੁੰਡਾ ਬਣਾ ਲਿਆ, ਇੱਕ ਇੱਧਰ, ਚਾਰ ਕੁੰਡੇ ਬਣ ਗਏ। ਧਾਗਾ ਆਪਣੀ ਸਾਈਡ, ਇੱਕ ਕੁੰਡਾ ਉਲਟਾ, ਧਾਗਾ ਦੂਸਰੀ ਸਾਈਡ, ਦੋ ਧਾਗਿਆਂ ਦੇ ਨੀਚੇ ਦੀ ਸਿਲਾਈ ਪਾ ਕੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ, ਦੇਖੋ ਇੱਕ ਦੋ, ਇੱਕ ਐਕਸਟਰਾ ਕੁੰਡਾ ਬਣਾਵਾਂਗੇ,
दो कुंडे सीधे बनाओगे, दो धागों के नीचों की सिलाई पा के एक एक्स्ट्रा कुंडा बनावांगे, धागा अपनी साइड करके कुंडा उल्टा, धागा दूसरी साइड, दो धागों के इस तरह नीचों की सिलाई पा के एक एक्स्ट्रा कुंडा बनावांगे, दो कुंडे सीधे बनाओगे, दो धागों के नीचे की सिलाई पा के एक एक्स्ट्रा कुंडा बनावांगे, अपनी वल धागा करके एक कुंडा उल्टा बनाएंगे, धागा दूसरी साइड, दो धागों के इस तरह नीचों की सिलाई पा के एक एक्स्ट्रा कुंडा बनावांगे, दो कुंडे सीधे बनाएंगे, दो धागों के नीचों की सिलाई पा के देखो एक दो एक एक्स्ट्रा कुंडा बनावांगे, धागा अपनी साइड एक कुंडा उल्टा, धागा दूसरी साइड, दो धागे के इस तरह नीचों की सिलाई पा के एक एक्स्ट्रा कुंडा बनावांगे, दो कुंडे सीधे, दो धागे के इस तरह नीचों की सिलाई पा के एक एक्स्ट्रा कुंडा बनावांगे, धागा अपनी साइड करके एक कुंडा उल्टा, धागा दूसरी साइड, एक दो दो धागे के नीचों की सिलाई पा के एक एक्स्ट्रा कुंडा बनावांगे, दो कुंडे सीधे, दो धागों के नीचों की सिलाई पा के एक एक्स्ट्रा कुंडा बनावांगे, धागा अपनी साइड एक कुंडा उल्टा, धागा दूसरी साइड, लास्ट का कुंडा सीधा, सेमी सिलाई उल्टी साइड, पहला कुंडा इस तरह उतारांगे, धागा दूसरी साइड एक कुंडा सीधा, धागा अपनी साइड, ये देखो दो कुंडे तो अपने चार कुंडे बनाए थे, पहला कुंडा बिन बुने उतारांगे, जिहड़ा एक्स्ट्रा कुंडा बनाया से दो कुंडे उल्टे जिहड़े सीधे बुने से उधरों, जिहड़ा इधरली साइड तो एक्स्ट्रा कुंडा बनाए थे उन्होंने भी बिन बुने उतारांगे, धागा दूसरी साइड एक कुंडा सीधा, धागा अपनी साइड एक कुंडा बिन बुने उतारांगे, दो कुंडे उल्टे एक कुंडा बिना बुने उतारांगे, धागा दूसरी साइड एक कुंडा सीधा, धागा अपनी साइड एक कुंडा बिना बुने उतारांगे, दो कुंडे उल्टे एक कुंडा बिना बुने उतारांगे, धागा दूसरी साइड एक कुंडा सीधा, धागा अपनी साइड एक कुंडा बिना बुने उतारांगे, दो कुंडे उल्टे एक कुंडा बिना बुने उतारांगे, धागा दूसरी साइड एक कुंडा सीधा, धागा अपनी साइड, जिहड़े कुंडे एक्स्ट्रा बनाए ने उन्होंने बिन बुने उतारांगे, देखो एक कुंडा बिन बुने उतारा, जिहड़े दो कुंडे इधरों सीधे बुने से उन्होंने दोहां उल्टा बुनांगे, जिहड़ा एक्स्ट्रा कुंडा बनाया से इसनों बिन बुने उतारांगे, धागा दूसरी साइड एक कुंडा सीधा, धागा अपनी साइड एक कुंडा बिन बुने उतारांगे, दो कुंडे उल्टे एक कुंडा बिन बुने उतारांगे, धागा दूसरी साइड एक कुंडा सीधा, तो लास्ट का कुंडा अपने वाल धागा करके उल्टा बनाए, सातवीं सिलाई सीधी साइड, छे सिलाइया का डिजाइन कंप्लीट हो गया, पहला कुंडा इस तरह ही उतारांगे, धागा अपनी साइड एक कुंडा उल्टा, धागा दूसरी साइड, ये विचकार वाले दो कुंडे सीधे तो एक ए वाला कुंडा तो एक ए वाला कुंडा जिहड़े एक्स्ट्रा बनाए ने, बैक साइड तो इन्हें चार कुंडे जो इस तरह सिलाई पावांगे, एक कुंडा बना लेंगे, इन्हों कुंडे नूं उतारना नहीं, अगों की सिलाई पा के चार कुंडे च कुंडा बना लेंगे, चार कुंडे तो वापस अपने को दो कुंडे बन गए, पहले कुंडे छड़ के तीन कुंडे नहीं बार बार रिपीट करांगे, धागा अपनी साइड एक कुंडा उल्टा, धागा दूसरी साइड, देखो दो कुंडे तो चार कुंडे बने से बैक साइड तो इस चार कुंडे जो इस तरह सिलाई पावे एक कुंडा बनावे, इन्हों कुंडे उतारांगे नहीं, अगे की सिलाई पा के चार कुंड एक कुंडा करांगे, चार कुंडे तो अपने को दो कुंडे बन गए, धागा अपनी साइड एक कुंडा उल्टा, धागा दूसरी साइड, बैक साइड तो चार कुंडे सिलाई पा के चार कुंड का एक कुंडा करांगे, इन्हों कुंड उतारांगे नहीं, अगे की सिलाई पा के इन्हों चार कुंड का फिर एक कुंडा बनावांगे, एक बार पिछे की सिलाई पावांगे तो एक बार अगे की सिलाई, दो कुंडे बन गए, धागा अपनी साइड एक कुंडा उल्टा, धागा दूसरी साइड, बैक साइड तो चार कुंड सिलाई पावांगे चार कुंड का एक कुंडा बनावांगे, इन्हों कुंड उतारांगे नहीं, अगे की सिलाई पा के चार कुंड का ही एक कुंडा बनावांगे, धागा अपनी साइड एक कुंडा उल्टा, धागा दूसरी साइड,
बैक साइड तो चार कुंड सिलाई पा के चार कुंड का एक कुंडा करा अगे की सिलाई पा के चार कुंड दोबारा बुना चार कुंड तो दो कुंडे बन गए। धागा अपनी साइड एक कुंडा उल्टा धागा दूसरी साइड बैक साइड तो चार कुंड सिलाई पावे चार कुंड का एक कुंडा करा अगे की सिलाई पा के चार कुंड का एक कुंडा करा अपने को दो कुंडे बन गए। धागा अपनी साइड एक कुंडा उल्टा धागा दूसरी साइड एक कुंडा सीधा। अठवीं सिलाई उल्टी साइड पहला कुंडा इस तरह बिन बुने उतारांगे तो धागा अपनी साइड रख के पूरी सिलाई उल्टी उल्टी बुन के कंप्लीट करांगे। देखो अठ सिलाइयों के अपना डिजाइन बन के कंप्लीट हो गया। इन अठ सिलाइयों बार बार रिपीट करते जाओ तो किसान का डिजाइन तैयार करते जाओ। वीडियो लाइक शेयर और चैनल सब्सक्राइब जरूर करो जी। थैंक यू।